बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ अनम। आज आपको बताऊँगी किस तरह से आप अपने सीने से बलगम को निकाल सकते हैं। बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, कोई भी इसका इस्तेमाल कर सकता है। इसके लिए जो आपको चीज़ चाहिए वो बहुत आसान है, सस्ती सी है, आसानी से आपको मिल जाएगी। आपने कच्चा अमरूद लेना है। आप कम से कम 2 कच्चे अमरूद ले लें, छोटे छोटे पीसीस में उनको काट लें। काट कर आपने तवे पर इसको भून लेना है। इस कदर आप इसको भून लें कि ये अच्छी तरह अमरूद जलकर स्याह हो जाए। तो ठीक है, जब कि बिल्कुल जलकर स्याह हो जाए तो आपने इसको तवे से उतार लेना है और ग्राइंडर में डालकर आपने इसको बारीक पाउडर बना लेना है पीस कर। तो आपने पीसना इतना है जैसे कप पर छान कर लो आप। तो अब आपने करना क्या है, इस पाउडर को किस तरह इस्तेमाल करना है जिससे आपकी जो गले में जितनी भी बलगम है, हालांकि खांसी का भी मसला है, वो भी ठीक हो जाएगा। तो आपको मैं पहले बता दूं कि इसकी मिकदार कितनी लेनी है और किस तरह से बनाकर इस्तेमाल करना है। बड़ों के लिए आपने आधा छोटा चाय का चम्मच लेना है जले हुए अमरूद का पाउडर, और इसमें आपने 1 चाय का चम्मच शहद ऐड करना है। इसको 1 चम्मच शहद में मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर लो। इसको आपने सुबह और शाम 2 टाइम इस्तेमाल करना है। खाना खाने से आधा घंटा बाद या पौने घंटे बाद, 45 मिनट बाद आप इसको इस्तेमाल करें। आप चाहें तो सुबह और शाम दोनों टाइम फ्रेश बना के रख लो। थोड़ा सा पाउडर चम्मच में लो, उसमें शहद मिलाओ और उसको खा लो। 2 टाइम सुबह और शाम इसका इस्तेमाल करें। अगर आप इस रेमेडी को किसी बच्चे को देना चाहते हैं तो आपने चम्मच का चौथा हिस्सा, छोटा चाय का चम्मच लेना है, उसका चौथा हिस्सा आपने अमरूद का पाउडर लेना है, उसमें थोड़ा सा शहद मिला लो कि इसकी मजून बन जाए, और इसको मिक्स करके बच्चे को चटा दो या उसको खिला दो। लेकिन इसको खाने के बाद पानी ना पीजिएगा। सुबह और शाम 2 टाइम ही बच्चे को भी देना है। 5 दिन इस्तेमाल कर लें, 6 दिन इस्तेमाल कर लें, हफ्ता इस्तेमाल कर लें, आपको अच्छा खासा फ़र्क नज़र आएगा। आपकी खांसी ठीक होना शुरू हो जाएगी। लेकिन आपको बताऊँ, खांसी के दौरान आपने ठंडी चीज़ों का परहेज़ करना है, फिर आपको इंशाल्लाह बहुत जल्दी फ़ायदा होगा। और आराम से घरेलू तरीके से आप इस खांसी को आप इलाज कर सकते हो, इससे छुटकारा पा सकते हो। दूसरी चीज़ भी मैं आपको बता देती हूँ, आपको चाहिए प्याज जो घर में मौजूद होता है। इसके लिए आपको कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। तो आपने 2 प्याज लेने हैं, उसको आग पर भून लेना है, और भूनने के बाद आपने जब ये छिलका काला हो जाए, आप इसको लकड़ियों पर भी भून सकते हो। जब इसका छिलका अच्छी तरह से जलकर काला हो जाए तो आपने चूल्हा बंद कर देना है और इसका छिलका उतार लेना है। तो वो जो प्याज है वो नरम हो जाएगा, ठीक है, पक जाएगा। अब आपने उसको ब्लेंड करके उसका रस निकालना है। आपने जो प्याज का रस निकाला है उसको आपने इस्तेमाल करना है खांसी के लिए, और उसको भी शहद के साथ ही इस्तेमाल करना है। प्याज का पानी आपने वैसे नहीं निकालना, इसको जलाकर ही निकालना है। अगर किसी बड़े को देना है तो आप आधा चाय का चम्मच प्याज का रस लो और आधा चाय का चम्मच शहद लो, मिक्स करो और सुबह शाम इसी तरीके से इस्तेमाल करना है। लेकिन अगर बच्चे को देना है तो आपने चम्मच का चौथा हिस्सा आपने प्याज का रस लेना है और उतना ही आप उसमें शहद मिलाकर बच्चों को दे दो, ठीक है। थोड़ा सा सुबह और थोड़ा सा शाम चटाना है, तो इससे भी बहुत जल्दी जो फ़र्क पड़ जाता है, खांसी ठीक हो जाती है। आप 3 से 4 दिन इस्तेमाल करोगे, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपकी खांसी का मसला हल हो गया है, और आपको महसूस होगा कि आपकी जो बलगम है ना वो भी निकलना शुरू हो गई है। बलगम निकल रही है और सीने की सफाई हो रही है। ये बहुत आसान होम रेमेडी है। इसके अलावा मैं आपको एक टिप भी दे दूँ। आपने करना क्या है, नीम गर्म पानी लेकर उसमें आप थोड़ा सा नमक डालो और गरारे करो, ठीक है। इससे भी गले को राहत मिलती है, सफाई होती है, जरासीम दूर होते हैं, और खांसी में बहुत अफाका होता है। बहुत सारे लोगों को सोते हुए खांसी का मसला होता है कि सोना महाल हो जाता है। तो आप इनमें से कोई भी एक रेमेडी इस्तेमाल करो जो आप आसानी से कर सको। तो मुझे नहीं लगता इसमें कुछ मुश्किल है जो आपको बनाने में मुश्किल पेश आएगी। तो कोशिश करें कि आप शहद खालिस लें, छोटी मक्खी का। लेकिन बहुत ज़्यादा अगर खांसी का मसला, अगर फ़र्क नहीं पड़ रहा तो एक बार डॉक्टर से रुजू करें। डॉक्टर के मशवरे से आप इसको इस्तेमाल करें, क्योंकि सबका मसाज अलग होता है। मैं नहीं जानती आपका मसाज कैसा है, गर्म है, सर्द है, कैसा है। तो आप इसको डॉक्टर के मशवरे से फिर इलाज करें अपना, कि अगर ज़्यादा मसला हो रहा है। अब आपको एक और बात लास्ट में बताऊँ, आपने सुना तो होगा, परहेज़ इलाज से बेहतर है।
तो बेहतर यही है कि परहेज़ ज़रूर करें ताकि आपको जल्दी फ़र्क पड़े, ताकि आपको जल्दी शिफा नसीब हो, और फिर इलाज करें। इलाज भी साथ जारी रखें, लेकिन परहेज़ भी आपने ज़रूर करना है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन पर क्लिक करना है आपने, और वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर भी क्लिक करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करना है, ताकि आप हमारी आने वाली कोई भी वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन फौरी हासिल कर सको। और लास्ट में कहूँगी कि आपने हमें दुआ में ज़रूर याद रखना है, और हम आपसे दुआ के अलावा कुछ नहीं चाहते। इससे हमारा आपस में एक रिश्ता कायम हो जाता है, बाहमी रिश्ता होता है जिसमें कोई लालच नहीं होता, जिसमें खलूस होता है नीयत, जिसमें प्यार मोहब्बत खलूस होता है कि हम लोग आपके साथ रेमेडीज़ शेयर करते हैं, ऐसी रेमेडीज़ जो इफ़ेक्टिव होती हैं, जिनका अल्हम्दुलिल्लाह कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। तो दूसरा, आप उसके बदले में हमें दुआ दोगे तो इससे बेहतर हमारे लिए और क्या हो सकता है, हमें और क्या चाहिए हो सकता है। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो। हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाहु खैर। अल्लाह हाफ़िज़।